नमस्कार साथियों, मैं फार्मासिस्ट अनिल कुमार प्रभाकर आपका अपने यूट्यूब चैनल टीके मेडिकल नॉलेज में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ब्रीथिंग इनहेलर। जी हां, ब्रीथिंग इनहेलर। जब भी हमारी नाक बंद होती है, सर्दी जुकाम होता है, हमें याद आता है इनहेलर। जी हां, ब्रीथिंग इनहेलर। हमारे पास ये इनहेलर अवेलेबल है। ये बहुत सी कंपनियां बनाती हैं, सिप्ला का भी आता है और विक्स का भी आता है। अब हम बात करते हैं कि इसमें ऐसा क्या पाया जाता है, कौन कौन से कंटेंट पाए जाते हैं जिससे हमें रिलीफ मिल जाता है। इसमें मुख्य रूप से पुदीना का फूल पाया जाता है। जी हाँ, पुदीना का फूल। यदि हमारी नाक बंद है तो ये नाक को खोलने में सहायक होता है। यदि कफ जमा हुआ है तो कफ को हल्का ढीला कर देता है। यदि खांसी चल रही हो तो खांसी को हल्का कम करता है। साथ ही इसमें डला होता है कैम्फोरा। जी हाँ, सिनेमन कैम्फोरा। दालचीनी और कपूर भी इसमें डला हुआ होता है, जो यदि एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी रखता है और कंजेस्टेंट। जी हाँ, यदि हमारी नाक में हल्की सी सूजन है या फिर ईचिंग हो रही हो तब भी ये काम करता है। साथ ही डिकंजेस्टेंट प्रॉपर्टी इसमें रहती ही है। साथ ही इसमें डला होता है वाइट पेट्रोलियम जेली। जी हाँ, वाइट पेट्रोलियम जेली एक मॉइस्चराइजिंग जेली होती है। यदि हमें ईचिंग वगैरह हो रही हो, नाक में इरिटेशन हो रहा हो, तो ये बहुत ही उसे उससे रिलीफ दिलाती है। तो साथियों, आप समझ गए होंगे कि इसमें कौन कौन से कंटेंट डले होते हैं। आशा करता हूँ आप सभी को हमारा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे बायो में लिंक है, वहाँ से आप पिछला वीडियो भी देख सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक पर दूसरा वीडियो चाहिए है। धन्यवाद।